इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िल्ज़ालहा, जब जमीन अपनी पूरी शिद्दत के साथ हिला डाली जाएगी। व अख़रजतिल अर्दु अथक़ालहा, और जमीन अपने अंदर के सारे बोझ निकालकर बाहर डाल देगी। व क़ालल इंसानु मा लहा, और इंसान कहेगा ये इसको क्या हो रहा है। यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, उस रोज वो अपने ऊपर गुजरे हुए हालात बयान करेगी। बिअन्न रब्बक औहा लहा, क्योंकि तेरे रब ने उसे ऐसा करने का हुक्म दिया होगा। यौमइज़िन यस्दुरुन्नासु अश्तातन लियुरौ अअमालहुम,